हाँ दोस्तों, क्या हाल चाल है। आई होप आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे। सो गाइस, कमेंट सेक्शन में हमेशा ही कमेंट भर भर के आते हैं कि भैया यार कोई बिल्ड ऐसा बता दो जिसमें हम 2K की गेमिंग कर सकें, हमें 4K एडिटिंग वगैरह करनी हो तो वो हम कर सकें। और प्राइस अगर हम बात करें तो ऑलमोस्ट 1.5 लाख से 1,70,000 रुपये का जो बजट है वो लोगों का रिलेटेड रहता है कि यार भैया हम इससे ज़्यादा ऊपर नहीं जाना चाहते। एंड कुछ इसके अंदर जो हमें कंपोनेंट्स वगैरह है वो बता दो जिसमें हमारा काम बढ़िया हो जाए और जो हमारा वर्क फ्लो है वो भी बढ़िया तरीके से हो जाए और गेमिंग में हमें किसी तरीके की दिक्कत ना है। तो आज तुम्हारा भाई एक बिल्ड जो है वो लेकर आया। सो हमने बिल्ड तैयार करा ऑलमोस्ट 1,70,000 रुपए के आसपास। थोड़ा सा प्राइस ऊपर नीचे हो सकता है डिपेंडिंग अपॉन द मार्केट कंडीशन कि मार्केट में प्राइसेस जो है वो कैसे चल रहे हैं। तो कौन कौन से कंपोनेंट्स यहाँ पे यूज करेंगे एंड क्या क्या फीचर्स आपको उन कंपोनेंट्स में मिलते हैं, सारी चीजों के बारे में बात करेंगे। वीडियो की शुरुआत करते हैं।